स्मूथ है। अस्सलाम वालेकुम गाइस, उम्मीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे। आज मैंने 2 साल बाद फिर से व्लॉगिंग स्टार्ट की है, जो कि आज का व्लॉग है वो नामला वाटरफॉल का व्लॉग है। तो ये रहा नामला वाटरफॉल का व्लॉग। तो हमने देखा वाटरफॉल पर अभी पता नहीं हमें कितना टाइम लगेगा, 10 मिनट लगेंगे, 15 मिनट लगेंगे, 5 मिनट लगेंगे, हमें इतना पता नहीं है। अब साकिब चल रहे हैं, लीड कर रहे हैं, हमें इसी को पता होगा। ये बोल रहे 2 मिनट लगेंगे या विक्ट्री है, पता नहीं। ट्रैकिंग में एक दूसरे की हेल्प करना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि आप देख सकते हो कि हम दोनों कैसे एक दूसरे की हेल्प कर रहे हैं ताकि मंजिल आसान हो जाए। At least there are 3 major waterfalls in Baramulla. One is Nambar, another one is Noorkhar, and the unexplored one is Namla waterfall, which is this is the largest waterfall of Kashmir, and its height is 115 meters. That is approximately 400 feet.